In our previous lecture, we started how we can prepare lists, right? And I told you that we have two types of lists. Number one, ordered list, and another one is unordered list. In ordered list, what is ordered list? Ordered list, a list in which we have to follow some sequence, just like numbers, just like alphabets. In numbers, we can use numeric values or Roman numbers as well, right? But in unordered list, a list in which we are not using any sequence, particular sequence, but we have to mark some sign. We have to mark some, you can say, bullets in front of the items. So after ordered and unordered list, in our last lecture, one student, I am not remember the name of that, I think girl or boy, not remember, but the question was very important, that how we can create a list within another list. It means we want to create nested list, right? So nested list ka matlab kya hota hai? Aaj sabse pehle humne yehi clear karna hai beta. Nested list ka matlab hota hai ki jab hum kisi bhi list ke andar dusri list banate hain, usko hum nested list kehte hain. Isko ek agar choti si definition, if you want to write, then you can say that a list within another list, a list within another list is called nested list. So today I will show you how you can create a nested list in HTML. Let's move on. First of all, we need two basic softwares, that are Notepad and Internet Explorer. And luckily, both are pre-installed with our window. Means we don't spend even a single penny for it, right? Now we are open. We are opening a Notepad. और इसका फ़ॉन्ट साइज मैं थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूं, सो दैट यू कैन सी इट वेरी क्लियरली. ओके नाउ, ओके, बेसिक स्ट्रक्चर HTML, देन हेड, आफ्टर दैट टाइटल, एंड टाइटल इसमें हम नेस्टेड लिस्ट में आज आपको सिखा रहा हूं, तो आई विल टेक सेम नेम, नेस्टेड लिस्ट. आफ्टर दैट क्लोज द टाइटल and then close the head. Body start. Now we are starting. Suppose you want to create a list in which you want to show input and output devices, right beta? So ye input aur output devices humne start karna hai, to iske liye mujhe kya karna padega? Sabse pehle to jo hum number use karenge, that is ordered list, OL, ordered list, right? There is no need to write start from one or two, because it automatically, means by default, it will start from 1, 2, 3, right? Ordered list yahan se shuru hoga, aur pehli value jo maine likhni hai, that is LI, aur maine likh diya input devices. Okay, ab ye input devices maine yahan pe likh diya ordered list ke andar. अब मैं यहां से थोड़ा सा टैब यूज करके, ताकि आपको क्लियर हो जाए, अब मैं यहां अनऑर्डर्ड लिस्ट स्टार्ट कर देता हूं. अनऑर्डर्ड लिस्ट ये मैंने स्टार्ट किया, और यहां पे टाइप में इसकी अगर कुछ नहीं मेंशन करूंगा तो ये ऑटोमेटिकली क्या होगा कि ये आपका जो एक बुलेट होती है डिस्क की, सर्कल होता है, फील्ड सर्कल, ये बाय डिफॉल्ट उसको ही ले लेगा. ठीक है, तो हम यहां क्या करते हैं, हम यहां इसकी टाइप चेंज कर देते हैं. टाइप इक्वल टू स्क्वायर, ये मैंने स्टार्ट कर दिया. और अब इसकी लिस्ट हमने डालनी है, इनपुट डिवाइस कौन कौन से होते हैं वो मैंने शुरू करना है. इसमें हम शुरू करेंगे, सबसे पहले हमारा सबसे बड़ा इनपुट डिवाइस क्या होता है, कीबोर्ड. नेक्स्ट सेकेंड LI, देन माउस ले लेते हैं. नेक्स्ट इज स्कैनर,
स्कैनर, एक और ले लेते हैं सीपीयू मान लो। यस सर, सीपीयू। सीपीयू इज नॉट अ इनपुट डिवाइस बेटा, सीपीयू इज नॉट एन इनपुट डिवाइस, सीपीयू ऑलवेज वर्क्स बिटवीन इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस, राइट। नेक्स्ट इज सपोज डिजिटल कैमरा ले लेते हैं, डिजिटल कैमरा एक और ले सकते हो, दिस इज माइक्रोफोन, दिस ऑल आर इनपुट डिवाइसेस, राइट। सपोज यहां पर आपने ये लिस्ट खत्म करनी है तो हम इसको अनऑर्डर्ड लिस्ट को यहाँ पे क्लोज कर देंगे। और अब हम फिर दोबारा, अब आपने ध्यान रखना है कि सबसे पहले हम यहाँ पे आए, उसके अंदर, इसके अंदर हमने अनऑर्डर्ड लिस्ट शुरू की और उसके अंदर उसके हमने लिस्ट आइटम्स डाल दी, एलआई डाल दिए, ठीक है, और इसको यहाँ क्लोज कर दिया, यानी ये पूरा पैक यहाँ पे क्लोज हो चुका है। अब हम वापस जैसे ही बाहर आते हैं तो हम इस वाले पोर्शन के अंदर आ जाएंगे वापस अपने आप, ठीक है। अब इसके अंदर फिर हम करेंगे एल आई, अब की बार हम क्या कर देंगे, आउटपुट डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है बेटा। अब यहां पे सेम वही, फिर हमें क्या करना पड़ेगा, अनऑर्डर्ड लिस्ट शुरू कर दें, अब की बार टाइप मान लीजिए मैं ले लेता हूं सर्कल, सर्कल, राइट, और यहां से इसका एल आई शुरू कर देता हूं। आउटपुट डिवाइस में सबसे बड़ा है मॉनिटर, फिर है हमारा प्रिंटर, स्पीकर, बस यस स्पीकर्स, और फिर है हमारे पास आप बोल सकते हो प्रिंटर की ही एक टाइप अगर आप लेना चाहें तो, इसके अंदर प्रिंटर में बहुत सारे होते हैं, जैसे इंपैक्ट प्रिंटर है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है, इस तरह से और भी एडिशन डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, इंपैक्ट प्रिंटर, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, क्योंकि ये थोड़ा सा सिमिलर सा नजर आ जाएगा हमें, तो वो हम देख लेते हैं। ये टू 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 और ये टू हो गए, ये टू हो गए, और हम ले लेते हैं एल आई, और इसके अंदर हम ले लेते हैं यहाँ पे और आउटपुट हमें किस फॉर्म में मिल सकती है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर्स, और एक इसके अंदर आप ले सकते हो, और पहले जो बड़े बड़े जो प्रिंटआउट्स होते हैं जिसमें आप मैप वगैरह बनाते हो उसको हम बोलते हैं प्लॉटर, राइट। तो ये यहाँ पे हो गया, और इसको भी मैंने, अब इसको क्या किया मैंने, यूएल को क्लोज कर दिया, और फाइनली आई हैव टू क्लोज ओएल। अब आपने ध्यान से देखना बेटा, ये तो यहां से मैंने शुरू किया इसको ओएल, इसकी लिस्ट आइटम एक ये है, एक फिर ये है, और एक फिर इसको लास्ट मैंने क्लोज कर दिया, ठीक है। और सबसे बाद में क्या करना है, आई हैव टू क्लोज बॉडी एंड फाइनली आई हैव टू क्लोज HTML। नाउ द टाइम टू गिव द नेम, सेव एज, ले देते हैं इसी फोल्डर के अंदर, डेस्कटॉप पे फोल्डर है HTML के नाम से, XHTML यानी 10th HTML के नाम से हमने फोल्डर बनाया हुआ है पहले, तो यहां पर हम इसका नाम दे देते हैं nested list.html। दिस इज नेसेसरी, अगर आपने ये नहीं दिया तो ये HTML में कन्वर्ट नहीं होगा, यानी ये वेब पेज नहीं बनेगा, ये नॉर्मल एक टेक्स्ट फाइल जो नीचे लिखी हुई है ये बन जाएगी। तो अब इसको हम सेव कर देते हैं, मिनिमाइज करेंगे, एंड वी हैव टू गो ऑन द फोल्डर, ये आ गया है, और इसको डबल क्लिक कर देंगे, ये देखिए थोड़ा सा ये ब्राउजर वेरिएशन के कारण हो सकता है कि ये जैसे हमने यहाँ पे स्केयर किया था तो इसने इसको भी सर्कल ले लिया है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम कई बार आ जाती है अलग अलग ब्राउजर के कारण, अदरवाइज आपके पास सेम आएगा। अब यहाँ देखने वाली बात क्या है कि जब हमने स्टार्टिंग किया तो यहाँ ये जो पोर्शन है हमारा, ये इनपुट और फिर ये आउटपुट, दीज आर ऑर्डर्ड लिस्ट,
ये ऑर्डर्ड लिस्ट के पार्ट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अब हम इसका जो प्रोग्राम है मैं वो दिखाता हूँ आपको साथ साथ। ये देखो बेटा, यहाँ पे स्टार्टिंग हमने किया ओएल ऑर्डर्ड लिस्ट, ये हमने सबसे पहले इनपुट डिवाइस दिया, उसके बाद हमने यहाँ पे अनऑर्डर्ड स्टार्ट कर दिया, फिर पूरा काम अनऑर्डर का ही चला और यहाँ क्लोज कर दिया। जैसे आप इसको क्लोज करके बाहर आओगे ऑटोमेटिकली, क्योंकि आप यहां से बाहर नहीं आए अभी, ओएल लिस्ट इज स्टिल ऑन, ओएल लिस्ट अब भी चली हुई है, ओपन है। तो जैसे ही हमने, एक्सक्यूज मी सर, यस यस बोलो। सर वो शायद स्क्वेयर इसलिए नहीं आया क्योंकि उसमें स्पेलिंग गलत लिखी हुई है हमने सर। अच्छा, यस, ओके ओके, यस, ओके बेटा, थैंक्स। ओके चलो, उसको बाद में रिफ्रेश करेंगे, पहले जो पॉइंट मैं आपको समझा रहा हूँ वो पॉइंट समझो, ठीक है बेटा। ये देखो, अभी लिस्ट ऑन है, इसके अंदर हमने, जैसे इस ऑन लिस्ट के अंदर हमने एक और लिस्ट ओपन कर दी, ठीक है बेटा। उसके बाद अगर आप ध्यान से देखो, तो जैसे आप कोई चीज क्लोज करोगे, तो ये स्टेप नंबर वन है, फिर आपने अंदर जाके स्टेप नंबर टू ले लिया, जैसे स्टेप टू से बाहर आओगे तो ऑटोमेटिकली आप वन में पहुंच जाओगे वापस, ठीक है ना। यहाँ फिर वापस आ गए हम वन में, फिर वन के बाद फिर दोबारा से हमने एक और स्टेप शुरू कर दिया, फिर इससे जैसे ही बाहर आओगे तो फिर वापस आ गए वहीं पे, तो उसको लास्ट में क्लोज कर दिया। तो इस तरह से आप एक लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट बना सकते हो, दिस इज कॉल्ड नेस्टेड लिस्ट, मीन्स अ लिस्ट विद इन अनदर लिस्ट इज कॉल्ड नेस्टेड लिस्ट, ठीक है। नाउ आई एम गोइंग टू सेव इट एंड आई विल रिफ्रेश ऑन द ब्राउजर एंड आई होप वी विल गेट द एक्यूरेट रिजल्ट। दिस इज रिफ्रेश, यस। अब बात यह आती है कि क्या हम इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं यहां पे? पहली बात, क्या हम कलर चेंज कर सकते हैं, और अगर कलर चेंज हमें करना है तो कहां से हमें स्टार्ट करना पड़ेगा और कहां पे इसको क्लोज करना पड़ेगा, ये बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम इसका कलर चेंज करने की कोशिश करते हैं इनपुट डिवाइसेस का, राइट। सपोज यहीं से मैंने शुरू कर दिया, जैसे मैंने लिखा यहां पे फॉन्ट कलर एंड आई एम यूजिंग इट रेड, रेड कलर मैंने यूज किया, और इसके बाद यहां पर मैंने मेन के बाद ही इसको मैंने यूज, मेन से पहले ही मैंने इसको यूज कर लिया, और फिर इसको फॉन्ट को अगर हम बीच बीच में क्लोज करके देखेंगे कि अलग अलग क्लोज करने से कहां कहां पे इसमें डिफरेंस आता है, क्या क्या इसका चेंज हम लोग देख सकते हैं। इसमें फॉन्ट कलर मैंने यहां शुरू किया है, और अगर मैं इसको इन बिटवीन अगर क्लोज करता हूं तो देखते हैं क्या होगा। सेव कर रहे हैं इसको एंड रिफ्रेश। ये देखो अभी चेंज हो गया है, यहाँ पे एक पोर्शन चेंज हो गया रेड, नेक्स्ट पोर्शन आई वॉन्ट टू कन्वर्ट इन ग्रीन, तो यहीं से ही मैं एक और शुरू कर दूंगा, फॉन्ट कलर इक्वल टू ग्रीन एंड क्लोज इट, एंड आफ्टर दिस यहां पर मैंने इसको फॉन्ट को क्लोज कर दिया। लेट्स चेक द चेंज। ये देखो आपके स्क्रीन में शायद थोड़ा सा हल्का कलर नजर आए, लेकिन इट इज कन्वर्टेड इनटू ग्रीन। इज इट विजिबल ग्रीन कलर? यस सर, यस सर। तो इन दिस वे वी कैन, ओके एक्सक्यूज मी सर। यस बेटा। सर जॉयस्टिक कौन सा डिवाइस होता है? जॉयस्टिक इज इनपुट डिवाइस बेटा। ओके सर। जॉयस्टिक यूज किया है आपने जब वीडियो गेम्स खेलते हो कभी? नो सर। गाड़ी गाड़ी का गियर देखा है तुमने? गाड़ी का गियर होता है जो, यस सर, ये बिल्कुल वैसे ही होता है, बिल्कुल गाड़ी के गियर की तरह, जैसे गाड़ी का गियर मूवमेंट करता है वो भी मूवमेंट करता है, और उसके ऊपर एक बटन भी लगा होता है, जैसे आप कार रेस वगैरह खेलते हो या कोई फाइट वाली गेम खेलते हो तो उनके अंदर ये जॉयस्टिक यूज होती है बेटा, ओके सर, ठीक है, ओके। तो यहां से इससे रिलेटेड अगर कुछ पूछना है तो बेटा आप पूछ सकते हो उसमें, कि हम कैसे हम एक लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट हम क्रिएट कर रहे हैं और उसका कलर हमने चेंज कर दिया, इस लिस्ट को हम बोलते हैं नेस्टेड लिस्ट। इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेरी है तो प्लीज आस्क।
एनी क्वेरी? नो सर। ओके स्टूडेंट्स, देखो ये देखने में हमें लगता है कि बहुत ही आसान काम है इसमें HTML में, बट अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, किसी भी तरह से इसको नहीं रिवाइज करोगे, तो ये आपके दिमाग से स्किप हो जाएगा, ठीक है ना। कंप्यूटर्स के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है, अगर आप इसके इससे दूर हो जाते हैं, टच में नहीं रहते हैं, तो ये भी आपके टच में नहीं रहेगा। इसके अंदर की जो कमांड्स हैं वो, क्योंकि दिन ब दिन चेंज हो जाता है, कुछ ना कुछ नया आ जाता है, देन वी हैव टू अपग्रेड आवर सेल्व्स। और अपग्रेड की तो बात बहुत दूर है, अभी तो आपको अपने आप को प्रैक्टिस के अंदर डालना है कि आप जो जो मैं आपको कराता हूँ, एक दिन का गैप इसीलिए दिया जाता है ताकि आप लोग कर सको और कोई प्रॉब्लम आए तो आप लोग देख सको। ये बात ध्यान रखना कि जैसे स्कूल ओपन होंगे, जब भी कभी ओपन होंगे, तो सिलेबस विल गो वेरी फास्ट, देन उस वक्त कोई भी चांस ऐसा नहीं होगा कि आप लोग रिवाइज कर पाए। तो प्लीज इसको रिवाइज करते रहें, एंड इफ यू फेस एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम एनी टाइम यू कैन कॉन्टेक्ट मी। आई होप ऑल द स्टूडेंट्स हैव माई नंबर। राइट, नाउ वी आर मूविंग ऑन डेफिनेशन लिस्ट। दिस इज अनदर टाइप ऑफ लिस्ट। फर्स्ट वॉज ऑर्डर्ड लिस्ट, सेकेंड वॉज अनऑर्डर्ड लिस्ट, थर्ड हमने आज ही किया है, दैट इज नेस्टेड लिस्ट, एंड फोर्थ वन इज डेफिनेशन लिस्ट। डेफिनेशन लिस्ट के अंदर कोई भी नंबर नहीं आता, लेकिन उसके अंदर उसकी प्लेसमेंट के अकॉर्डिंग हम लोग जान लेते हैं कि हेडिंग कौन सी है और उसके अंदर का मैटर क्या है। नाउ आई एम गोइंग टू शो यू डेफिनेशन लिस्ट। राइट बेटा, ओके स्टार्ट करते हैं इसको, वापस अपने प्रोग्राम पे हमें जाना होगा। इसमें से बेसिक स्ट्रक्चर मैं कॉपी कर लेता हूं। एक नई फाइल खोल लेते हैं इसमें। इसका नाम हम लिख देते हैं इसमें डेफिनेशन लिस्ट डॉट एचटीएमएल। ओके हम स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले डेफिनेशन लिस्ट है क्या, मैं बिल्कुल ही आराम से आपको समझाऊंगा, बड़े आराम से सुनना है आपने। डेफिनेशन लिस्ट आर यूज्ड टू आउटलाइन द मल्टीपल टर्म्स And their descriptions one after another। मतलब कि definition list के अंदर हम step by step, जैसे मान लीजिए अभी हमने जो एक program किया, अभी जो हमने अपना nested list किया, उसके अंदर heading हमने दे दिया ऊपर input devices, फिर हमने थोड़ा सा gap करके थोड़ा सा नीचे अगली line से हमने start कर दिया, क्या किया शुरू हमने उनके उसकी items हमने start कर दी, उसकी matter हमने content हमने start कर दी, जिसको मैं लिस्ट आइटम यानी LLI करके करते हैं। लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं होगा, कोई नंबरिंग नहीं आएगी, कोई बुलेट नहीं आएगी, लेकिन गैप ऐसे ही आएगा, इसलिए इसको डेफिनेशन लिस्ट कहते हैं। कि जैसे हम किसी चीज की डेफिनेशन लिखने लगे, तो उससे पहले हम उसकी हेडिंग लिखते हैं, हेडिंग लिखने के बाद नेक्स्ट लाइन से थोड़ा सा गैप देके हम उसकी डेफिनेशन स्टार्ट करते हैं। ऐसे ही आप क्वेश्चन पेपर्स में आंसर शीट्स के अंदर जो क्वेश्चन पेपर होते हैं उनको देख के जब आंसर अटेम्प्ट करते हो, तो उसके अंदर भी आप ऐसे ही करते हो, ऊपर हेडिंग लिखते हो लेफ्ट साइड से, फिर नेक्स्ट लाइन से थोड़ा सा गैप बना के उसका आंसर स्टार्ट करते हो, ताकि आपको पता लगे कि ये आंसर किस हेडिंग का है। राइट, तो बिल्कुल सेम वही हम यहां पे करने वाले हैं। इसके अंदर कुछ अपने टैग्स यूज होते हैं, बड़े आसान टैग हैं जो आप यूज कर सकते हो, और उस टैग को हम यूज करेंगे उसके नाम से। शॉर्ट शॉर्ट हमारे उसके नाम है, क्या क्या है, एज इन ग्लोसरी एंड अदर नेम्स और वैल्यू लिस्ट, इट स्टार्ट्स एंड एंड्स विद डीएल, डीएल डेफिनेशन लिस्ट, ठीक है। जैसे उसमें ओएल था, ऑर्डर्ड लिस्ट, यूएल था, अनऑर्डर्ड लिस्ट, इसी तरह से डेफिनेशन लिस्ट को हम क्या यूज करेंगे, डीएल। ये स्मॉल भी हो सकता है, कैपिटल, मैं कैपिटल यूज कर रहा हूं, यू कैन यूज स्मॉल एज वेल। डीएल से शुरू होगा और डीएल पे ही खत्म हो जाएगा।
लाइक इट, इसके बीच में काम करना है हमें, ठीक है। इसके अंदर हम यूज करते हैं, इसमें दो और टैग हम यूज करेंगे, ध्यान से सुनना है अपने, दो टैग और यूज करेंगे। पहला करेंगे डेफिनेशन टैग, क्या होगा डेफिनेशन टर्म। एक टैग क्या होगा डीटी, डेफिनेशन टर्म, डेफिनेशन टर्म। डेफिनेशन टर्म क्या कर रही है, ये डी टी, यहां पर। अब हमने डीटी के अंदर अगर हमने यहां कुछ लिखना है तो हम वो लिख सकते हैं। और उसके बाद एक टैग हम और यूज करेंगे इसके अंदर, दैट इज डीडी, यानी डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन। कैसे काम करता है मैं एक एग्जांपल आपको करके दिखा रहा हूं, उसको इमीडिएटली देखने के बाद, आउटपुट देखने के बाद आपको ये सारी कमांड समझ आ जाएगी। ओनली टू मिनट्स वी नीड फॉर दैट। सबसे पहले हमने किया यहां पर डेफिनेशन लिस्ट, हमने शुरू किया, ये टैग हमने शुरू कर दिया। उसके बाद हमें सबसे पहले इसके अंदर हमें क्या लेना होता है, डीटी। डीटी के अंदर हम क्या लेंगे, सपोज इनपुट डिवाइस, ये हेडिंग मैंने ले लेनी है इसके अंदर, इनपुट डिवाइस। और यहां मैंने डीटी को क्लोज कर दिया, ठीक है। उसके बाद इसके डीटी के अंदर ये हेडिंग होगी इनपुट डिवाइस। अब मुझे डाटा डालना है इसके अंदर, ठीक है। तो वो डाटा डालने के लिए मैं डीडी यूज करूंगा, ठीक है। यहां पे क्या होगा, डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन, डीडी डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन। मान लीजिए मुझे यहां पे कुछ लिखना है, मैं लिखना शुरू करता हूं, द डिवाइसेस विच आर यूज्ड टू एंटर डाटा इनटू द कंप्यूटर इज कॉल्ड इनपुट डिवाइसेस, राइट। ये मैंने किया और यहां पे मैंने लाके इसको डीडी को क्लोज कर दिया। आप पीछे भी कर सकते हैं, यहां पर भी कर सकते हैं, इसके बैक में भी, तो एक ही बात है, ये मैंने आपको बताया हुआ पहले। और यहां पर लास्ट में डीएल को मैंने क्लोज कर दिया। बहुत ही आसान कमांड है, कोई मुश्किल नहीं है। अब इसको मैंने सेव किया, नाउ आई एम गोइंग टू सेव इट, हमने ऑलरेडी दे दिया है, देन वी नो नीड टू यूज सेव एज, नाउ सेव वी कैन यूज, ठीक है। तो ये हमने किया, अब इसके बाद इसको मिनिमाइज करेंगे, ये आ गई है डेफिनेशन लिस्ट। लुक नाउ, इसको थोड़ा मैं बड़ा करके दिखा देता हूं आपको, ये देखो। अब इसमें क्या हुआ, जो हमने डेफिनेशन लिस्ट के अंदर जो हमने सबसे पहले डेफिनेशन टर्म लिया था, डेफिनेशन टर्म डीटी, तो ये डीटी में क्या हुआ कि इसने ऊपर हेडिंग बना दी, ठीक है। और उसके बाद उस हेडिंग के बारे में हमने जो लिखना है वो हम डीडी में लिखेंगे, क्योंकि ये जो बीच में गैप नजर आ रहा है आपको नीचे, इसके यहाँ बिल्कुल इनपुट के नीचे लास्ट में देखो, बिल्कुल यहाँ पर एक गैप नजर आ रहा है, और ये थोड़ा सा स्लाइटली राइट साइड मूव हो गया है आउटपुट अपने आप, इट मीन्स दिस इज द डिस्क्रिप्शन, यानी ये डिटेल है। डिटेल याद कर लो, डिस्क्रिप्शन याद कर लो, एक ही बात है, ये सारी डिटेल है। एक्सक्यूज मी सर, यस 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 सर, फुल फॉर्म ऑफ डीडी बता दो, डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन। ओके सर, ठीक है, वही मैं बता रहा हूँ ना बेटा, डेफिनेशन डिटेल कर लो या डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन कर लो याद करने के लिए, लेकिन जो इसका एक्यूरेट वर्ड है दैट इज डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन मतलब डिटेल, वही बात होगी ना, तो वो सिर्फ याद याद करने के लिए मैं तुम्हें इजी कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप इसको यूज कर सकते हो कि कोई भी आपने हेडिंग दिया और उसके बाद आपने कोई डाटा लिखना है तो आप इस तरह से लिख सकते हो। यही फॉर्मूला, यही वे, नोट फॉर्मूला, यही जो तरीका है वो आप यूज करते हो अपने एग्जाम्स में भी, कि ऊपर हेडिंग डाल दी, उसको अंडरलाइन किया और उसके बाद आपने लिखना शुरू कर दिया, ठीक है। तो सेम ऐसे ही हम यहाँ पे भी कर सकते। तो ये थी आपकी डेफिनेशन लिस्ट, ठीक है। तो अब चार तरह की लिस्ट हमारे पास आ गई है। कलर कॉम्बिनेशन सेम वैसे ही कर सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपने यहां से शुरू किया, डीटी से पहले शुरू किया, इसका कलर कुछ और ले सकते हो, उसका कलर कुछ और ले लोगे, आपकी मर्जी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहां भी कलर करना है वहां पे फॉन्ट कलर लिखो, फॉन्ट अलग, कलर अलग, COLOR आएगा कलर, ये आपने ध्यान रखना है बस, COLOUR नहीं हम लेंगे, राइट। तो इस तरह से आप अपनी डेफिनेशन लिस्ट भी क्रिएट कर सकते। ये आपका एक जो मेन सेक्शन था वो आज मैंने आपको पढ़ाया।
अब इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो यू कैन आस्क. टुडे वी कवर टू लिस्ट. नंबर वन इज नेस्टेड लिस्ट, अ लिस्ट विद इन अनदर लिस्ट, दैट इज कॉल्ड नेस्टेड लिस्ट. एंड नेक्स्ट इज डेफिनेशन लिस्ट. तो ये चार तरह की लिस्ट हमारे पास हमारे सिलेबस में है, ठीक है. और टेंथ के लिए जो जो आपके सिलेबस में था, वो जो मैंने इस लेसन का, वो हमारा उसी के अकॉर्डिंग हम लोग कर रहे हैं. तो इससे रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है तो यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन.